बच्चों, आप सब कैसे हो? देखो बच्चों, आई नानी लाई प्यारी एक कहानी। आओ गोलू पप्पू चिंटू शासी वनिका बेबी रानी, बैठो देखो सुनो गौर से, अरे बैठो देखो सुनो गौर से, क्या सिखलाए तुम्हें कहानी। तो बच्चों, एक थी छोटी चिड़िया रानी, एक थी छोटी चिड़िया रानी, कुछ थी नटखट कुछ थी भोली। मैं जाती हूँ दाना चुगने, भूखा पेट तेरा भरने को, तब तक तुम घर पर ही रहना, अरे तब तक तुम घर पर ही रहना, मम्मी चिड़िया बोली। बोर हुई बैठे बैठे तब, अरे बोर हुई बैठे बैठे तब, घर से निकली चिड़िया रानी, दूर पहुंच गई खेल खेल में, दूर पहुंच गई खेल खेल में, रास्ता भूले चिड़िया रानी। शाम हो गई, अरे शाम हो गई, चलते चलते लगा बरसने टप टप पानी। भूखी प्यासी थकी पड़ी थी, ठंड से थर थर कांप रही थी। भूखी प्यासी थकी पड़ी थी, ठंड से थर थर कांप रही थी। ची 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 सबक रही थी, मम्मी को वो ढूंढ रही थी, अरे मम्मी को वो ढूंढ रही थी। मम्मी चिड़िया वापस आई, कहाँ गई बिटिया रानी, अरे मम्मी चिड़िया वापस आई, कहाँ गई बिटिया रानी। चली ढूंढने इधर उधर तब, चली ढूंढने इधर उधर तब, दूर दिखी चिड़िया रानी। चिड़िया मम्मी को मिल गई, चिड़िया मम्मी को मिल गई रानी, दूर हुई उसकी परेशानी। मम्मी